हेलो दोस्तों, ये टाटा हैरियर, ये 12,000 किलोमीटर चली है। इसे 6 महीने पुरानी कार है और इसके स्टीयरिंग में से नॉइज़ आ रहा है इसे। ऐसे कट कट की नॉइज़ आ रहा है और इसके लिए सर्विस सेंटर वालों ने क्लॉक स्प्रिंग हटा के चेक किया, कॉम्बिनेशन स्विच हटा के चेक किया और आई शाफ्ट चेंज करके चेक किया, फिर भी ये नॉइज़ नहीं जा रहा है। अभी आई डोंट नो ये कैसे नॉइज़ आ रहा है। अगर आप में से किसी को भी फेस हो रहा है आप कमेंट बॉक्स में मुझे मेंशन कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई रिजोल्यूशन है तो आप पोस्ट कर सकते हैं।